औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों आज 30 तारीख 5वां महीने का एंड, इंशाल्लाह अनकरीब छठा शुरू हो जाएगा। दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह आज मैंने एक ऐसे बकरे कुर्बानी के लिए लाए, इंशाल्लाह दिल खुश हो जाएगा आपका। काफ़ी दोस्त बोलते हैं अख्तर भाई अच्छे बकरे लाओ, थोड़े रेट अच्छा हो। तो ये सबसे पहले दोस्तों मेरा चैनल पुराना तो बंद हो गया, ये नया चैनल मैंने बनाया अख्तर गोट फार्म। ये मेरी तस्वीर आएगी, मैं बार बार बता रहा हूँ क्योंकि मेरा नया चैनल है। उसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, दूसरों दोस्तों को भेजें, जल्द से जल्द मेरा मोनेटाइज हो जाए। ये आप लोगों के ऊपर, ये आप लोगों के ऊपर फर्ज है। दोस्तों आज ऐसे बकरे लाया हूँ, दिल खुश हो जाएगा। मेला कुर्बानी आ गई, मेला आ गया, मेला शुरू हो गया दोस्तों। तो इंशाल्लाह शुरू करेंगे अल्लाह पाक का नाम लेके, उसके बाद रखेंगे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके स्टार्ट करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं, वीडियो पूरी देखा करें, अच्छी अच्छी बातें होंगी। फराटियों से बचें, बार बार बोलूँगा, भले चैनल कितने भी बंद हो जाए मसला नहीं है, फराटियों से बचें। जिससे भी लेते हो तसल्ली करके ले, चला फिरा के खिला पिला के। जिससे भी जानवर मंगाते हो भाई दाना ले आओ, घास ले आओ, घास खिला के चेक करके भाई देख चीज़ खा रही है नहीं खा रही है। कुर्बानी के जानवर में बहुत फाल्ट आ रहे हैं, वो भी तसल्ली करके लेना। और पागलपन वाले बकरे आते हैं, उनको गोलियां डाली होती है 24 घंटे वाली, वो पागल होते हैं। तो भरा है मेहरबानी, उनसे भी बचना, ठीक है। और दूसरी बात, पाँव देखें चला फिरा के, आगे वाले घुटने भी सूजे होते हैं किस किसी बकरे के, वो भी देखा करें। आँखें देखा करें, ठीक है। कान का छोटा मोटा इशू नहीं है, थोड़ा कटा होता है कोई मसला नहीं है। मूड से ऊपर कटा होगा तो समझो उसकी कुर्बानी जायज़ है, नीचे कोई मसला नहीं है। ऊपर नहीं कटा हो, नीचे कोई कटा हो, कोई मसला नहीं है, तो इतना बड़ा इशू नहीं होता है। तो जिससे भी लें, बहरहाल मैं बार बार बोलता हूँ तसल्ली करके जान पहचान करके लें। तो शुरू करते हैं दोस्तों। तो आज मेरे पास बकरे आए, 11 बकरों की लाट आई है। बकरे तो बहुत है मगर आज आप लोगों की दिल खुश हो जाएगी। आज मेरे पास जो बकरे आए हेवी वजन माशाल्लाह, मगर गोश्त के पैसे लूँगा आप लोगों से दोस्तों, गोश्त के पैसे लूँगा, कुर्बानी के पैसे मेरे तरफ से नहीं आपको इंशाल्लाह, गोश्त के वजन के पैसे लूँगा इंशाल्लाह। ज़रा एक एक करके दिखाएं, ज़रा चलें उधर आगे, चलें एक एक करके दिखाएं ज़रा बकरों को, दोस्तों को दिल खुश हो जाएगा इंशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, ये एक हो गया, उसको भी ले आएगा। ये 2 हो गया दोस्तों, उसको आगे ले। ये 3 हो गया दोस्त, माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों ये देखें, ऐसे जूम करके नहीं बनाइए, ये देखें दोस्तों, ये देखें सारे मुंडे और सींगों वाले मिक्स बकरे, सारे एक से एक बकरे माशाल्लाह। कलर देखें, कलर अच्छा, दोनों सब सारे 2-2 दांत खस्सी बकरे हैं हाथ के। ये देखें दोस्तों, ये देखें बकरों का वज़न देखें, खूबसूरती देखें, कलर देखें माशाल्लाह। 11 के 11, अगर एक किसी को लेगा तो एक भी मिलेगा। 11 के 11 किसी को चाहिए तो समझो ऐसा दोस्त सौदा बाद में नहीं मिलेगा आप लोगों को दोस्तों। तो दोस्तों ये 11 बकरों की लाट आ गई है, देखें माशाल्लाह, बकरों का वज़न देखें, खूबसूरती देखें, कद देखें। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों एक बकरे में, फी बकरे में 25-26 किलो खाली गोश्त है। वज़न आप लोगों के सामने, रेट एक ही बोलूँगा दोस्तों, 50,000 रुपये का पुट्ठा, 50,000 रुपये का पुट्ठा। कहीं भी मिल गया डबल पैसा भर के दूंगा दोस्तों। एक एक करके भी दिखाऊंगा। ऐसे कमर देखें माशाल्लाह, ये पानी के भरे हुए नहीं है। और मुंडे, ज़्यादातर मुंडे बकरे सारे खस्सी 2 दांत हाथ के। नुक्स छोटा बड़ा हो गया मेरा, बता के दूंगा, एक एक करके निकाले ज़रा बाहर। ये 1 हो गया दोस्तों, ये देखें, ये 1 हो गया, ये 2 हो गया, 50,000 रुपये का पुट्ठा है दोस्तों। ये 3 हो गया, अंडा है, अंडा पेट में देखा इधर, फी बकरा 25। ये देखें दोस्तों 11 के 11 इकट्ठे हैं दोस्तों। अगर एक कोई लेगा तो 50,000 रुपये का फिर भी दूंगा, ज़बान से मुकरूंगा नहीं। अख्तर गोट फार्म वो काम करेगा, सच्चा होगा इंशाल्लाह। छोटा बड़ा नुक्स बताएगा, चैनल चाहे कितने मेरे बंद कर दे लोग, मसला नहीं है, आप लोगों का सपोर्ट होना चाहिए। 50,000 रुपये का पुट्ठा ऐसे करके नहीं दिखाया है ताकि छोटा बकरा भी बड़ा नज़र आ जाए। ये देखें दोस्तों, जिस गाड़ी में मंगाते हो उस गाड़ी का किराया दे दो, समझ में आए पैसे दे दो, वरना रिक्शा किरा के भगा दे दो, मसला ही नहीं है। ये देखें दोस्तों, रेट एक ही होगा, गाड़ी का किराया अलग से लूँगा। 50,000 रुपये के सारे खस्सी बकरे 2 दांत। ये देखें दोस्तों 11 के 11 बकरे, किसी को चाहिए 50,000 रुपये का पुट्ठा है दोस्तों। तो आइए देखते दोस्तों, और जाना कहीं भी नहीं, वीडियो तो मज़ा आएगा दोस्तों। देखें माशाल्लाह माशाल्लाह, काफ़ी दोस्त बोलते हैं अख्तर भाई हेवी रेट वाले बकरे भी लाओ, हमें थोड़े बड़े बकरे ऊंचे चाहिए। तो गुलाबी बकरा मेरे पास आया है 4 दांतों में,
माशाल्लाह बकरे का वजन देखें, खूबसूरती देखें दोस्तों। आपके सामने बकरा, कोई लक्की छुपी बात नहीं है, खूबसूरती आपके सामने। तारीफ आप कर सकते हो, मैं नहीं करूँगा, मेरी तारीफ झूठी है, सच्ची तारीफ अल्लाह पाक की है। मगर ये है कि दोस्तों आप लोग इस चीज़, आप जिस चीज़ को देखते हो उसके ऊपर माशाल्लाह करें। माशाल्लाह होती है अच्छी चीज़ के ऊपर। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। रेट एक ही बोलूँगा, दांतों में 4 है, 90,000 रुपया। अगर मार्केट में आपको 1,10,000 से कम मिल गया, जो चोर की सज़ा वो अख्तर भाई की सज़ा, सिर्फ और सिर्फ 90,000 रुपया। रेट एक ही होगा। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह, किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें। ऐसे करके नहीं बनाया हुआ दोस्तों। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 90,000 में किसी दोस्त को चाहिए। दांतों में 4 है, गुलाबी बकरा मेरे पास है। रेट एक ही होगा। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें। उधर देखो मैं, ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। तो देखें माशाल्लाह, ईद आ गई तो मेले भी आ गए। आज मेरे पास हेवी बकरे आए हुए। काफ़ी दोस्तों ने बोला अख्तर भाई हेवी रेट के बकरे, वजन ही लाओ बकरे, ताकि हमें कुर्बानी के लिए अच्छे बकरे कुर्बानी करते हैं बड़े। तो ये है कि माशाल्लाह आज मेरे पास बकरे आए, तबीयत खुश हो जाएगी। समझो आप बैठ कर इनके ऊपर चले जाओ, ऐसे बकरे हैं माशाल्लाह। बेड के ऊपर आप चले जाओ। ये लिया सामने, लिया उसको, ये घुमा के ज़रा देखें बकरे बछड़े क्या हैं। रेट सुनोगे आप भी हैरान हो जाओगे। बड़े बड़े जो ये फार्म वाले जो बताते हैं ना रेट, वो रेट नहीं होगा। ये गरीबों के रेट होते हैं, जो ये गरीबी कुर्बानी कर सके वो रेट होंगे इंशाल्लाह। इधर ले, इधर ले। ये बोलते हैं ना हम लोग हाथ से खिलाते हैं, फिलाना ये वो, मगर ये आप अपने घर पे जो भी चीज़ खिलाओगे वो खाने वाले चीज़ है। ये नखरे वाले नहीं है, ये भराई वाले नहीं है, ये हाथ के। ये झालर देखें, ये खूबसूरती देखें, बकरे इधर को निकाल के। इनका रेट तो सुनोगे आप, गोश्त के भाव से भी कम दूंगा, ये मेरा ज़बान आप लोगों से। ये देखें दोस्तों, ये देखें, ले इनको एक एक करके ले। इधर ले, इधर ले, इधर ले, घुमा के ले, इधर छोड़े। ये देखें दोस्तों, रेट अभी दोस्तों सुनाऊंगा आप लोगों को, इंशाल्लाह तबीयत खुश हो जाएगी। सिर्फ और सिर्फ 60,000 रुपये का पुट्ठा, 60,000 रुपये का पुट्ठा, 30-30 किलो गोश्त, 30-30 किलो गोश्त 60,000 रुपये में दोस्तों। 30-30 किलो गोश्त 60,000 में। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता करें, फिर ऐसा मौका नहीं मिलेगा दोस्तों। ये देखें, ज़रा बाहर निकाले बकरों को। ये देखें दोस्तों, अच्छा ये 10 बकरों की लांट है और 9 बकरों की लांट है दोस्तों। 9 बकरे लांट है। किसी दोस्त को ले ज़रा बाहर। ये देखें दोस्तों, ये देखें, इसको ले ज़रा, इसको ज़रा ले, दोनों को मिलाएं आपस में। अच्छा ये जोड़ी कोई लेगा आपस में, एक ये वाला बकरा हो गया, एक ये वाला बकरा हो गया दोस्तों। जौन सी भी जोड़ी लोगे आपके साथ मेरी ज़बान है दोस्तों। 1,20,000 में जोड़ी है, जाओ आप ऐश करो। मगर बकरों में किसी में कमी नहीं है। एक एक करके ज़रा इधर सबको इधर जमा करो, फिर एक एक करके दिखाओ। अगर कोई एक लेना चाहे तो फिर 65,000 का होगा। 2 लोगे तो फिर आपको 1,20,000 में मिलेंगे। मगर इंशाल्लाह तबीयत खुश हो जाएगा आप लोगों का। तो दोस्तों देखें माशाल्लाह, इनकी कमरें देखें ज़रा, ये देखें, आप चढ़कर चले जाएं दोस्तों, इनके ऊपर चढ़ के चले जाएं। बछड़े बकरे क्या हैं ये माशाल्लाह, सारे मलाई मलाई जिस्म देखें माशाल्लाह। इनका कोई हड्डी नज़र नहीं आएगी इंशाल्लाह। बिगर पानी वाले जानवर हैं। अल्लाह के हुक्म से जो भी लेगा ये 9 के 9 एक एक करके बाहर निकालें, तबीयत खुश हो जाएगा इंशाल्लाह। एक एक करके लाए, एक एक करके। ये देखें, ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। इसको लें, ये देखें दोस्तों, 35 किलो बकरा। चल आगे जाओ। अच्छा जिंदा जो भी लेगा 1,300 रुपये किलो पे तोले। चाहे मेरा नुकसान चाहे आप लोग का नुकसान, 1,300 रुपये पे तोले। जौन सा बकरा भी अख्तर गोट फार्म के पास आपको चाहिए 1,300 रुपये किलो। मगर बयाना लूँगा, ऐसे नहीं। अभी एक सुबह आया था दोस्त, वो तुलवा के भाग गया ऐसे नहीं हुआ। तो ये है कि 1,300 रुपये पे किलो किसी दोस्त को चाहिए। वैसे ये 60,000 रुपये का एक जानवर बोला है। समझो किसी को लांट चाहिए तो 60,000 रुपये का पुट्ठा मैंने बोला है। तो किसी को चाहिए तो इसके लिए भी रब्ता करें। ये देखें, ये देखें, झालरें देखें, वजन देखें, खूबसूरती देखें। देने वाले को सलाम, लेने वाले को सलाम। ऐसा रेट देने वाले को चैलेंज करूंगा दोस्तों। जूम करके नहीं बना रहा हूँ ताकि छोटा बच्चा भी बड़ा नज़र आ जाए, वो रेट पे आप लोग भूल जाएं। ऐसे नहीं होता। ये देखें दोस्तों, चीज़ का पैसा मांग रहा हूँ। कोई देने ऐसा रेट में देगा उसको सलाम करूँगा दोस्तों। ये देखें 60,000 रुपये पुट्ठा।
आज मेरे पास एक जोड़ी आई है दूसरी, दोनों एक ही माँ बाप के खस्सी बकरे, दोनों दो दो दांत, दोनों एक जैसे और माशाल्लाह दोनों एक ही कलर में, नायाब कलर है, दोनों खस्सी बकरे हैं। अच्छा रेट दोनों का मुनासिब है, दोनों का 80,000 रुपया, 40 हज़ार में आपको ये बकरा मिल रहा है दोस्तों। माशाल्लाह बकरों का वजन, खूबसूरती, नायाब कलर है दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए रेट एक ही होगा। काफ़ी दोस्त बोले अख्तर भाई कुछ कम करो, कुछ कम करो, नहीं दोस्तों वारा नहीं आ रहा है, बकरे महंगे असल में। सिर्फ और सिर्फ 40 हज़ार में किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। दोनों खस्सी बकरे दो दो दांत, किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए भी रब्ता करें, दोनों दो दो दांत खस्सी बकरे दोस्तों। दोस्तों तो मेरे पास 3 बकरे खस्सी माशाल्लाह, लंबे चौड़े वजनी माशाल्लाह, किसी दोस्त को चाहिए। तीनों खस्सी बकरे हैं, एक दो दांत है और एक 4 दांत। घुमा इधर बकरे ले इधर, ये देखें दोस्तों, ये देखें। रेट तीनों का एक ही होगा दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए तो इनका रेट एक ही होगा। कलर आपके सामने, खूबसूरती आपके सामने माशाल्लाह, लिखा छुपी कोई नहीं है। ये देखें दोस्तों, नुक्स छोटा बड़ा जो ही है वो आप लोगों को बताऊंगा। अख्तर भाई इंशाल्लाह आप लोगों के साथ बेईमानी नहीं करेगा, खाएगा मांग के खाएगा, बेईमानी वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह वो नसीब नहीं होगा इंशाल्लाह मेरे को, क्योंकि मैं बेईमानी करता ही नहीं। दूसरी बात है आप लोगों को नुक्स छोटा बड़ा बताता हूँ जो है। तो तीनों का 1.5 लाख रुपया, तीनों का 1.5 लाख रुपया, कहीं भी मिल गया डबल पैसा भर के दूंगा दोस्तों। इस रेट में बकरे आपको कहीं भी मिल गया, आज के रेट के बकरे कहीं भी मिल गए, डबल पैसा भर के दूंगा। अफसोस सिर्फ चैनल चले गया, नहीं तो ऐसे धमाके करता ना तो इंशाल्लाह देखने वाले भी देखते दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 50, ये देखें, सिर्फ और सिर्फ 1.5 लाख रुपए में 50 हज़ार में दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता करें। 1.5 लाख रुपए तीनों इकट्ठे दूंगा, 50 में, अलग से नहीं होंगे। तीनों 50 हज़ार में। ये दोनों दो दांत खस्सी बकरे हैं, और काला परला वाला चिटकबरा जो है वो 2 दांत है। किसी दोस्त को चाहिए तीनों के तीनों रब्ता करें। ये देखें दोस्तों, ये 4 दांत है जी दोस्तों। तो आज मेरे पास एक आंडू बकरों की जोड़ी भी आई हुई है। इनकी पहले भी वीडियो मैंने लगाई थी, मगर फिर भी दिखा रहा हूँ आप लोगों को। काफ़ी दोस्तों को आंडू बकरे चाहिए उधर, तो घुमाए बकरों को दोनों को। ये बकरा माशाल्लाह देखें जी दोस्तों, देखें वज़न देखें माशाल्लाह, वज़न देखें दोनों बकरों का, खूबसूरती देखें, वज़न देखें। अगर अलग से लेगा तो पीला वाला 40 हज़ार रुपये में, ये 50 हज़ार रुपये में। दोनों लोगों तो 90 हज़ार में। ऐसा मौका नहीं मिलेगा दोस्तों, कहीं भी नहीं, छोड़ो कानों से, कहीं भी नहीं मिलेगा। ये वाला 4 दांत है, परला वाला मेरे ख्याल से 2 दांत मगर 4 पे आ रहा है। ये वाला अभी 4 पे आ रहा है। दोनों के 90 हज़ार। ये अलग से लेगा 40 हज़ार में, ये वाला लोगे 50 हज़ार में। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करे, फिर ऐसा मौका नहीं मिलेगा दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 90 हज़ार में किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए रब्ता करें दोस्तों। ऐसा मौका नहीं मिलेगा कहीं भी इंशाल्लाह। जाने दे इधर, ये देखें दोस्तों जी दोस्तों। तो आज मेरे पास एक पट्ठा आई हुई है। ये मुझे झातन भी लग रही है, पंजाब की भी लग रही है। एक अलग क्वालिटी मैंने सिंध से लाई है, मुझे पंजाब की भी लग रही है, मगर ये झातन भी मुझे लग रही है। अच्छा इसमें दूसरी खासियत मुझे गब्बन भी लग रही है। इधर उसको घुमाए ज़रा, मुझे गब्बन भी लग रही है, क्योंकि पीछे से घुमाए यार। ये देखें देखो, इसका चड्डा आ रहा है दोस्तों, इसका चड्डा आ रहा है। चड्डे के हिसाब से लग रहा है ये मुझे गब्बन लग रही है। ये देखें दोस्तों, इसका चड्डा आ रहा है हल्का सा, ये देखें। अभी छोटी सी पट्टे इसका चड्डा आ रहा है दोस्तों, क्योंकि मुझे लग रही है गब्बन है दोस्तों। तो रेट भी बिल्कुल मुनासिब है दोस्तों, एक ही रेटों का कमी पेशी नहीं होगी। 25 हज़ार रुपये, सिर्फ और सिर्फ 25 हज़ार में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। बहुत खूबसूरत पटाई हुई है। इधर घूमें, ये देखें, कलर देखें माशाल्लाह, अल्लाह ताला ने क्या बनाया हुआ है। ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। छोड़ दें, सिर्फ और सिर्फ 25 हज़ार। तो अभी आते हैं सस्ताई के तरफ। खस्सी बकरे सस्ताई वाले, काफ़ी दोस्त बोलते हैं ना भाई मेला लगाओ मेला लगाओ, तो दोस्तों ये सस्ताई वाले बकरे आ गए। काफ़ी दोस्त बोलते हैं हमारी गुंजाइश नहीं है। तो अभी सबसे पहले दिखाए आप लोगों को मैंने 50 हज़ार वाले, उसके बाद दिखाए 60 वाले, एक दिखाया 90 वाला, फिर दूसरे बकरे दिखाए आपको 40 वाले, मगर अभी आ रहे हैं 25 हज़ार वाले में। 25 हज़ार में आप लोग कुर्बानी कर सकते हो 1 महीने की तनख्वाह में। 25 हज़ार रुपये का बकरा आ गया, 5 हज़ार रुपये का कसाई आ गया, 5 हज़ार रुपये 3 हज़ार रुपये बकरे ने खा लिया। तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 25 हज़ार में, एक अगर इकट्ठे लोगे तो 25 हज़ार में, अगर अलग से लोगे तो 26 हज़ार में। दोस्तों स्क्रीनशॉट करके भेज देना, अख्तर भाई ये मुझे चाहिए। 26 हज़ार रुपये का रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं होगी। ये देखें माशाल्लाह, सारे दो दांत। ये देखें दोस्तों, ये देखें, स्क्रीनशॉट करके भेज देना, अख्तर भाई ये मुझे चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो ये दो दांत बकरे हैं, किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए भी रब्ता करें। अभी एक एक करके भी दिखा देता हूँ। ठीक है, ये 1 हो गया, ये पीला वाला जा रहा है, ये 2 हो गया, ये 3 हो गया, ये देखें, ये देखें,
अच्छा दोस्तों, इस बकरे का कान कटा हुआ है, फिर भी बता देता हूँ आप लोगों को, यहाँ से कान कटा हुआ है, ठीक है, यहाँ से, मगर इसकी कुर्बानी जायज़ है क्योंकि ये 2 मूठ से भी ज़्यादा ये एक हो गई, दूसरे की भी गुंजाइश है, तो कोई मसला नहीं है, आप किसी से भी पूछ सकते हो, इसकी कुर्बानी जायज़ है। तो वीडियो का एंड हो गया। दुआ में याद रखना, अल्लाह पाक खुश रखे, आबाद रखे, मदीने वाला सरकार आप लोगों पर राज़ी है, राज़ी रहे। और दोस्तों गर्मी का टाइम है, खुदारा बाहर एहतियात से निकले। हम लोग खुद जो ये भरोसा करो, आजकल वैसे हम लोग गलियों में घूमते थे माल बेचने के लिए, मगर दोस्तों अभी गर्मी में हम लोग नहीं निकल सकते, इतनी शदीद गर्मी है कि वीडियो भी हम लोग लेट बनाते हैं, मोबाइल पूरा गर्म हो जाता है। खुदा अपने बच्चों का भी ख्याल करें, अपना भी ख्याल करें, और हमें भी दुआ में याद रखना। और मेरे चैनल का दोस्तों कदर करें, ये इंशाल्लाह आप लोग अपना चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, अपने ग्रुप में शेयर करें, अपने ग्रुप में, ताकि जल्द से जल्द मेरा 1000 सब्सक्राइबर हो जाए और जल्द से जल्द मोनेटाइज हो जाए, फिर दोबारा दम करेंगे इंशाल्लाह। तो दोस्तों ये वीडियो का एंड हो गया, दुआ में याद रखना।